हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे। हम लोग भी यहाँ पे ठीक है। तो है आज के व्लॉगिंग की शुरुआत हो रही है मॉर्निंग के 5 बजे से। और अभी देखो बच्चे लोग उठ गए हैं मॉर्निंग पे। ये देखो ये चिड़चिड़ हो रहा है और शिवा ने पी लिया है दूध। इतना दूध पी के कहाँ जाने वाली हो? दूध कैसे पी लेती हो इतना? क्या हो गया? अरे चिड़चिड़ चिड़चिड़ क्यों हो रहा है? सो जाओ ना, सो जाओ। सोते क्यों नहीं हो आप? हम्म उठ गए? हैं? खड़े खड़े सो रहा है बेबी। सो जाओ ना फिर। हैं? सो जाओ। जीवा पी रही है अभी दूध। सुबह सुबह उठ गए हैं ये लोग, अभी सो रहे हैं। भाई दोबारा सो रहे हैं तो सो जा। नहीं निकल रहा हूँ। हैं? ले, इसमें सो जा। नहीं, करो नहीं निकल रहा। तो गैस पता है ये लोग पहले उठ गए थे फिर और दोबारा सो गई है ऐसी बात हो। और ये भी सोने की कोशिश कर रहा है। मैं इसको कितना सुला रही हूँ, सो ही नहीं रहा है, बार बार जग जा रहा है। आज है संडे और आज मैं बना रही हूँ आलू के पराठे। संडे को वीक में मतलब 2 बार या संडे को 1 बार तो तब भी मैं आलू के पराठे बनाती हूँ कि बच्चे सो गए हैं दोबारा और मुझे संडे के दिन कुछ ज़्यादा ही काम हो जाता है जायज़। और कल मैं सो गई थी जल्दी शाम को और मैंने बर्तन वॉश नहीं किए और भव्य बिल्कुल वॉश करने भी नहीं दे रहा था। तो अभी ये बर्तन भी धोने हैं। सबसे पहले इनको धो लेती हूँ। सुबह सुबह पता है जब भी रूम में आ जाती हूँ एक बार तो ये जूठे बर्तन दिखते हैं ना, माइंड बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। अगर किचन बहुत ज़्यादा क्लीन हो, मतलब बहुत ज़्यादा क्या मतलब शाम के टाइम पे अगर जैसे किचन क्लीन हो तो फिर अच्छा सा मॉर्निंग के टाइम पे अच्छा होता है, मतलब किचन में आके काम करने का मन भी करता है। जूठे बर्तन दिखे तो फिर बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है। यहाँ पे मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ दलिया और ददा भी नहीं खाते हैं आलू के पराठे, तो ददा और भव्या जीवा के लिए बना रही हूँ दलिया। और आटा भी लगा ले रही हूँ क्यों साथ साथ में। और अभी जैसे बच्चे सोए भी हैं तो बाद में वो कुछ करने भी नहीं देते हैं, तो अभी टाइम है। बच्चे अभी थोड़ी देर के बाद उठेंगे, पता नहीं कब उठेंगे गाइस, उन्हें ही पता। लेकिन पहले तो वो 4:30 बजे ही उठ गए थे मेरे साथ, फिर दोबारा सो गए हैं दूध वगैरह पी के। आजकल छुट्टियां चल रही हैं तो फिर अपने आप सोते हैं, स्कूल जाना होता है उन्होंने तो फिर जल्दी उठाना होता है जीवा को। छोटू तो अभी जाता नहीं है लेकिन जीवा स्कूल जाती है तो फिर हमें उसे जल्दी उठाना होता है। उठ गए? उठ गए? अल्लाह पहले उठता हूँ मैं। अच्छा बच्चा हूँ मम्मा, मैं छिप पहले उठता हूँ। क्या हो गया? अब तो गुच्छा हो गया वो, दोबारा छुआ था फिर उठ गया। कहाँ? हाँ माँ, वाटर वाटर, ओके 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 वाटर में। फिर घूमी घूमी दिखाओ तो ये नेल पेंट कौन लेके आया? किसने लगा दिया? आहा बहुत क्यूट है ये। वो पिंक पिंक कलर लगा रखा, दूसरे हाथ में ये भी पिंक कलर है। और तो लड़कियों की तरह नेल पेंट नहीं लगाते हैं। हाँ दीदी लगा रही थी ये। दीदी लगा रही थी तब लगाया होगा ना आपने। आजकल पता है यहाँ पे बहुत अच्छा सा मौसम हो रहा है। बारिश हुई ना 1-2 दिन तो फिर बहुत अच्छा सा मौसम हो रहा है। हल्की हल्की ठंडी हवा चल रही है और गर्म नहीं हो रहा है मतलब, और पंखे भी 1-2 में ही चल रहे हैं। अच्छा हो गया, अब ठीक हो गया। गर्मी से राहत मिल रही है ना? हैं? पहाड़ों में तो ठंडा हो रहा होगा, हमेशा बारिश होती है वहाँ ना। जाएं गांव, जाएं हैं गांव, जाएं नामिक, जाएं नामिक हैं।
न्यो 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 बोलता है, न्यो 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 न्यो। ओके, कब तक बैठेगा ऐसे? मैं काम नहीं करूं? झाड़ू पोछा नहीं करूं? हैं? झाड़ू पोछा नहीं करूं मैं? बाहर भी तो धोना है, बारिश लगी है तो मिट्टी आ रखी है। हैं? अभी दलिया बनाया है, दलिया खाओगे, ठीक है? ओके बोलो, ओके मम्मा। अब कर पर बैंड कहाँ होगा? इससे बड़ा से बात देता ना, ऐसे मुंह के सामने आ जाते हैं बाल तो फिर सीढ़ू बन जाएगा मेरा। गाइस देखो, 1-2 दिन बारिश होने में ये कितने अच्छे से फ्लावर उग गए हैं। इस वाले प्लांट में थोड़े से कीड़े ने काट रखे हैं पत्तियाँ। ये है नींबू का पेड़, और पता नहीं इस वाले प्लांट में फ्लावर उगी क्यों नहीं रहे हैं, ये समझ नहीं आ रहा है कि ये कब से इस टाइप के हो रखे हैं लेकिन आ नहीं रहे हैं फ्लावर, पता नहीं क्यों नहीं आ रहे। और ये है गदेगा, अभी बाद में आएंगे इसमें। और ये है मेरा मनी प्लांट, ऐसे जा रहा है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे रख रखा है मैंने गेट के सामने, और ये जाएगा यहाँ पर पेड़, क्योंकि इसका स्पेस है यहाँ जाने के लिए। और पहले मैंने यहाँ पे रखा था, तो फिर ये देखो इसने पूरी दीवार ख़राब कर दी यहाँ पर। तो मैंने सोचा ना कि यहाँ जाएगा, सोचा ये खिड़की है ना यहाँ पे ऐसे बेल जाएगी, लेकिन इसने पहले से स्टार्टिंग से ही ख़राब कर दिया था। और ये देखो कितना प्यारा हो रहा है ये भी, यहाँ पे तो सूख रखा है। क्या बोल रहे हो आप? मैं कहाँ जाती हूँ? मेरे नाम ना जुबा भंडारिया, आपके नाम जीना। मेरे पापा ना दूटी है, मेरे पापा कुट्टू है, मेरे बाबू नाम अन्ना है, अब आंटी नाम ताई है, दादा है, और मेरे भाई छोटे। अब आप ठीक हो? हाँ, डॉक्टर ने मेरे बोला और वहाँ के बाल ने नहीं छोटा, और मुझे पीछे रह गया। ये मेरा बगला। जानेंगे हम, भैया ने हमें इतना डिस्काउंट किया, वहाँ पे जाना करके आ जाएंगे लोग। डिस्काउंट तो करना नहीं। तो गैस यहाँ पे दीदी रख रही है सूट डेली वियर वाले, और देखो कितनी प्यारी प्यारी सी कुर्तियाँ रखी है, ये देखो। तो गैस यहाँ पे देखो समर का बहुत ज़्यादा स्टॉक आ रखा है, और मार्केट में बहुत ज़्यादा भीड़ है। बस देखो बहुत ज़्यादा खतरनाक बारिश हो गई है यहाँ, उल्टी सुल्टी वाली बारिश हो रही है, और ओले भी गिर रहे हैं, छोटे छोटे से ओले आ रहे हैं। आजा गुलाबो, आजा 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 गुलाबो, आजा, इधर से चले जाओ आप, आ जाओ इधर से। मुंह साफ करो पहले। मम्मा कैसे होता है? कैसे होता है? थैंक यू मम्मा। वेलकम। ये देखो नीचे, ये लेके आया मैं आपके लिए चिटपिट। कैसे हैं?
ऐसे ही है ये, खाली ऐसे ही है, छल्ला है वो। जाओ गुलाबो, यहाँ से जाओ, जाओ आप, जाओ अपने घर जाओ, जाओ जो अंदर जाओ ना। क्यों जा रही वहाँ? कितनी खतरनाक बात। हाँ? जियो सर में लगेगी बोल रही हूँ ना। जो आधी तूफान वैसे देखो, बोले ये बहुत खतरनाक। हाँ? वहाँ मत जा, बारिश आ रही है, वहाँ मत जा। तो गाइस अभी बहुत ज़्यादा बारिश हो गई है बाहर, ओले भी गिर रहे हैं, छोटे छोटे नहीं, बड़े बड़े गिर रहे हैं मतलब। और विवा और मुझे बाहर गए हैं खेलने के लिए। इतनी बारिश होगी, थोड़ा सा ठंडा भी होने लगा है गाइस, ठंडा सा हो रहा है मौसम, बहुत ज़्यादा ठंडा सा। बच्चा पार्टी यहाँ पर खेल रहा है और मौसम देखो कैसे हो रहा है अभी। इंसान को ना ज़्यादा गर्मी में अच्छा है ना, ज़्यादा ठंडे में अच्छा है। मेरे को तो ना गर्म पसंद नहीं, ठंडा। देखो आवाज़ कैसी आ रही है, घर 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 घर।